क्रॉस करके और अच्छी आएगी। भी खतरनाक बादल आते हैं यहाँ पे पहाड़ पर। ऐसी की तैसी 2 मिनट और पहुँचेंगे लेट। सीधा स्ट्रेट और जाने दो। ऐसे आएगा यार, स्ट्रेट आ जाएगा। ज़्यादा आगे जाएंगे तो दिखेंगे ही नहीं, पहाड़ ही नहीं दिखेंगे। वहीं से मुड़ के आ जाएगा। ये सामने भी बादल। और आज मैं आसमान की ऊंचाई में बादलों के बीच, बहुत मज़ा आ रहा है। अच्छा मजा आई।